स्वागत है आपका मेरे चैनल इंडियन यम्मी फूड रेसिपी में। और आज आपको मैं बनाना बताऊंगी मूली के पत्तों की ऐसी सब्ज़ी जिसे आप खाकर कहेंगे ये बहुत टेस्टी बनी। तो अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और सपोर्ट करना ना भूलिए। आइए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। मूली के पत्तों की सब्ज़ी बनाने के लिए यहाँ पर हमने ली है लाल मिर्च और नमक, 4 बड़ी मिर्चा, 1 प्याज। कढ़ैया गरम हो चुकी है, अब हम इसमें तेल डाल देते हैं। ये मूली के पत्ते जो हमने काट के रखे थे, अब हम इसे पानी में धो लेते हैं। प्याज, लाल मिर्चा, प्याज लाल हो चुके हैं। अब हम इसमें सब्जी डाल देंगे। मिर्च, नमक, आधा गिलास हम इसमें पानी डालते हैं। आधी कटोरी पानी जो इसमें डाला था हमने, वो इस साग में सूख चुका है।
अच्छी तरीके से हम इसका पानी सुखा लेते हैं। मूली का साग बन के तैयार हो चुका है और इसका पानी भी सूख चुका है और ये देखिए देखने में कितना अच्छा लग रहा है। अब हम इसे चूल्हे से उतार लेते हैं। दोस्तों ये हमारे मूली के पत्तों की सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। आप इसे अपने घर पे ज़रूर ट्राई करिए और हमारी वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और सब्सक्राइब करना ना भूलिए। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।